कोई काट निकाल कर उसका जैसा हो जाता। 5 लाइट है, 5 का सप्लाई खराब है बिल्कुल पूरा ही पूरा। एक भी लाइट सही नहीं है, सारी लाइट खराब है, सारी की सारी। ये तो पूरा खिंडा हुआ लाइट है, अंदर से खिंडा हुआ है। कैसे चला रहे हैं पता नहीं।